الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نارا تكبير، نارا تكبير، नारा रिसालत, नारा हैदरी, हैदरी, नारा सलावत। अपनी इस इबादत की कबूलियत के लिए बुलंद आवाज से सलावत हो। अपने अपने मरहूमीन की मगफरत व बख्शिश के लिए, तमाम तर मरीजों की शिफा याबी के लिए और अपनी अपनी हाजात की बराबरी के लिए भी बुलंद आवाज से सलावात। दुश्मनान इस्लाम, खुसूसन अमरीका और इसराइल, यहूद और हनूद के नाबूदी और बर्बादी के लिए भी बुलंद आवाज से सलावात। उलमाए आलम, मराजे इस्लाम, रहबर मुअज्जम, कायदे मिल्लत जाफरिया और इमाम ज़माना की सेहत व तंदरुस्ती, सलामती, आफियत, आपके ताजील ज़ुहूर के लिए भी बुलंद आवाज से सलावात। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للموحدین المؤمنین المتقین العارفین الکاملین والنار للمعاندین المخالفین المخاصمین المنکرین العاصین الحاسدین ثم الصلاة والسلام على أنبيائه والمرسلين خصوصا سيد الأولين والآخرين سيد العرب والعجم سيدنا نبينا شفيع ذنوبنا حبيب قلوبنا طبيب نفوسنا أبي القاسم محمد الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين من يومنا هذا إلى يوم الدين وبعد يوم الدين ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم الملعونين أجمعين من أول يوم العذاب إلى يوم الآخر وبعد يوم الآخر أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ألم أهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن اعبدوني هذا صراط مستقيم صلوات عليكم ورحمة الله बुलंद आवाज से सलवात पढ़ो। मेरे नहायत ही वाजिब अल इकराम सामिन इकराम, हाजिर निज़ाम, खालिक कायनात, आपकी हमारी बानिया ने अज़ा की इस सफ़े अज़ा को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क की, इसकी सरहदों की हिफाजत फरमाए, फिरकावारियत दहशत गर्दी से हम सबको महफूज फरमाए और खालिक कायनात जहाँ इन मजालिस को हमारे लिए
ذریعہ ہدایت قرار دے, وہاں وسیلہ نجات بھی ٹھہرائے. بغیر تمہیدی گفتگو کے, چونکہ وقت بہت گزر چکا ہے اور آج مجلس بھی نیٹ شروع ہوئی ہے, اور قبلہ صاحب سے بھی معذرت, ان سے بھی میں نے کہا کہ مجھے آگے بھی پہنچنا, سفر بھی 2 بجے سے اور ہیں, ان سے بہت زیادہ معذرت, اور آپ سے بھی معذرت. کوشش کروں گا جلد از جلد تھوڑے سے وقت میں بہت کچھ آپ کے خدمت میں اپنے امکان کی حد تک کچھ آرائز خدشات معروضات کی شکل میں پیش کر سکوں. توجہ ہے میری طرف. قرآن مجید فرقان حمید کا ایک پیغام ہے جو حضرت انسان کے لیے, جس کو میں نے تلاوت کی ہے, عالم آہدہ علیکم یا بنی آدم, اے بنی آدم کیا تم نے مجھ سے وعدہ نہیں کیا تھا, کیا تم سے عہد نہیں لیا گیا, ان لا تعبدوا الشیطان, کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے. کیا بات ہے, اللہ کو سمجھ, تم شیطان کی عبادت نہیں کرو. اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ, یہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. عبدونی, اگر تم میری عبادت کرو گے, ہاں صراط مستقیم, یہ سیدھا راستہ. دیکھیے بہت سے عبادت گزار آپ کو ایسے مل جائیں گے یا ہیں, اللہ نہ کرے ان میں آپ کا ہمارا شمار ہو, کہ جن کی عبادتیں اللہ کے لیے نہیں. یہ کہہ دینا کہ عبادت اللہ کی ہی کر رہا ہے, یہ غلط ہے. یہ درست ہے کہ عبادت سوائے اللہ کے کسی کی نہیں ہو. اللہ کو سلام دیکھے, عبادت اللہ کے علاوہ کسی کی نہیں ہو سکتی. لیکن یہ کہنا کہ جو بھی عبادت کر رہا ہے وہ اللہ ہی کی کر رہا ہے, یہ ممکن ہے. وہ کہہ رہا ہوں کہ میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں, لیکن حقیقت میں اس کی عبادت اللہ کی عبادت نہ ہو. ان کی بات نہیں کر رہا جو عبادت کی طرف جاتے ہی نہیں, بات ان کی ہو رہی ہے جو عبادات کر رہے ہیں. ان سے کہا جا رہا ہے کہ عبادت اللہ کی کرو, شیطان کی نہ کرو. بہت سے لوگ ہیں جن کا معبود شیطان. ظاہر ہے جس کی عبادت کوئی کرتا ہے وہ اس کا معبود ہو جاتا ہے. اگر کوئی بت کے آگے سر جھکاتا ہے تو وہ بت اس کا معبود ہے. اگر کوئی انسان کے آگے سر جھکاتا ہے تو وہ انسان اس کا معبود ہے جس کی عبادت. اگر کوئی آگ کے آگے جاتا ہے, اگر کوئی سورج کے آگے جاتا ہے, وہ آگ اور وہ سورج اس کا معبود ہے. اگر معبود اللہ کو بنانا ہے, اور اگر معبود اللہ ہے, تو پھر آپ کو اپنی عبادتوں کو خالص کرنا, اپنی عبادات کو دیکھنا ہوگا. بہت سے لوگ, میں نے عرض کیا ایک شخص آتا ہے, 30 سال سے نماز پڑھ رہا مسجد میں, پہلی صف میں کھڑے ہو کے نماز پڑھتا ہے. توجہ ہے میری, پہلی صف میں ہر روز آ کے پہلی صف میں کھڑا ہوتا ہے. ایک ہی جگہ, ایک دن تاخیر ہوگی, لیٹ پہنچا, دوسری یا تیسری یا چوتھی صف میں جگہ ملی. اب نماز تو اس نے پڑھی, لیکن ساری نماز میں اسے خیال یہ رہا کہ آج لوگ کیا کہیں گے, یہ آج لیٹ آ گیا ہے, آج یہ اس جگہ نہیں ہے, آج کیا ہو گیا. ساری نماز پڑھ لی, لیکن انہیں خیالات میں جب اللہ تبدیلی کرنا ہوتا ہے, خدا توفیق دیتا ہے انسان اگر چاہے,
तो सारी नमाज इसी में, जब नमाज पढ़ ली ना, चोट लगी दिमाग पर, ओहो इसका मतलब है ये जो तूने सारी नमाज इन्हीं ख्यालात में पढ़ी है, तो 30 साल जो नमाजें पढ़ी हैं तूने अल्लाह के लिए नहीं पढ़ी, तूने लोगों को दिखाने के लिए पढ़ी है कि मैं पहली सबसे पढ़ा हूँ। मैं ये कहता है अगर अल्लाह के लिए नमाज पढ़ी जाए वो दूसरी सब में जगह मिले, कई लोग मस्जिद में आके लड़ पड़ते हैं बच्चे को, उठो तुमने बताए तो मैं शरान इजाजत नहीं है क्या किसी को उठा के, आज भी हम जाते हैं लोग आप भी जाए जाते हैं, अल्लाह आप सबको ले जाए, हमें दोबारा आपको जो गए हैं उन्हें दोबारा ले जाए, वहां बड़ी कोनियां लगती हैं, वहां बड़े मुक्के लगते हैं, तो आपके लोग हजरत असद को बोसा देने के लिए लड़ाई करते हैं, बदले घरे भी जाते हैं बेचारे, तो ये जहालत की बिना पर हो रहा है। वाइना आप लोगों को हटा के और कोनिये मार के अपने बदनी ताकत को इस्तेमाल करके हजरत असद का बोसा दे, कोई फायदा नहीं, काबे की दीवार को चूमे कोई फायदा नहीं है, लोगों को लताड़ कर चले जाए और तमाम करे वो तमाम ही शायद आपको श्रद्धा करेंगे। तो अगर आप बैतुल्लाह में जाके ये नहीं कर सकते तो इस मस्जिद में भी आप नहीं कर सकते, मस्जिद तुम्हारा घर नहीं है, मस्जिद तुम्हारी मलकियत नहीं, अगर जो तुम ही नहीं क्यों ना बनाए, हमें हम लोग वाकिफ नहीं है, जब चीज को वक्फ कर दें आप, ये जगह इमाम बारगाह के लिए कि जिसने भी वक्फ की है, मैं उम्मीद और बात कर रहा हूँ, जब उसने जिस दिन इसको वक्फ किया है उसी टाइम से उसकी मलकियत से यह यकीन निकल गया, चाहे इंतकाल हुआ है चाहे नहीं हुआ, चाहे रजिस्ट्री हुई है चाहे नहीं हुई, चाहे काम हुआ है चाहे नहीं हुआ, जिस दिन ये जगह मस्जिद के लिए रखी, जिसने भी रखी वो मस्जिद हो गई है, अब वो उसका मालिक नहीं है, अब वो नहीं डिमांड कर सकता कि मैं इसमें फलां को आने दूंगा और फलां को नहीं आने दूंगा, आप नहीं रोक सकते, ये तो बात हमारी तरबियत नहीं है, मामलात है कि हमारी मस्जिदें बनती हैं, हमारे इमाम बारगाहें बनते हैं, वो खानदानों के नाम पे बनते हैं, वो कबायल के नाम पे बनते हैं, वो शख्सियत जो है मेरी तरफ वो शख्सियात के नाम पर बनते हैं, नहीं जब आपने इमाम बारगाह बनाया वो वक्फ हो गया, जब आपने मस्जिद बनाई वो वक्फ हो गई, वो इमाम के नाम वक्फ हुआ, वो खुदा के नाम वक्फ हुआ, अब तू उसका मालिक नहीं, तू भी उसी तरह उस मस्जिद इमाम बारगाह में है जिस तरह दूसरे अपराध, आपको कोई हक नहीं है कि आप किसी बच्चे को भी उठाए और कहें जहां से उठ जहां मैंने बैठना, नहीं शरअन जायज नहीं है। तो उस शख्स ने 30 साल की नमाजें दोबारा दोहरा, इस बात में कि इसका मतलब है मैंने आज तक नमाज अल्लाह के लिए नहीं पढ़ी, मैं नमाज तो किसी और के लिए पढ़ रहा, किसी को ख्याल आ गया रात के तारीकी में चलो यार आज हम भी नमाज तहज्जुद पढ़ रहे, और जो है मेरी तरफ नमाज तहज्जुद पढ़ रहे आ गया, सर्दियों की रात थी सर्दी में मुश्किल होता है नमाज पढ़ना और वो भी नमाज शब, आया मस्जिद को बंद किया अंदर नमाज पढ़ रहा था, थोड़ी देर बाद दरवाजा उसे खुलने का एहसास हुआ, आवाज निकली, उसने कहा इसका मतलब कोई बंदा आ गया है और आज अच्छा हो गया वो मुझे भी देखेगा, सुबह 4 बंदों को बताएगा भी कि यार ये भी तो नमाज शब से ज्यादा, जहां उसने 5-10 मिनट में नमाज पढ़ने दिया उसने आधा घंटा लगाया, ज्यादा देर लगाई, जब नमाज पढ़ के मुड़ा तो देखा गया कि सर्दी का ठठरा हुआ कुत्ता उस मस्जिद में दाखिल हुआ और वो सफों में बैठा था, उसने सर को हाथ मारा, इसका मतलब है मैंने नमाज अल्लाह के लिए नहीं पढ़ी, नहीं पता नहीं आप कहाँ बैठे हैं, आप मुझे सुनने वाले हैं, रवाजी आदि गुफ्तगू का मैं भी आदि नहीं, हम देखे मैंने जो नमाज पढ़ी है आया अल्लाह के लिए पढ़ी, मैंने जो रोजा रखा है वाकई अल्लाह के लिए रखा है, आया मैंने जो हज किया है वाकई अल्लाह के लिए किया, आया जो मैंने ज़कात दी है वाकई अल्लाह के लिए दी है, आया जो मैंने खुश निकाला है वाकई अल्लाह के लिए निकाला है। बहुत से नमाजी जहन्नम में चले जाएंगे, जाएंगे कि नहीं जाएंगे,
कुरान में आयत आ गई वैलुन लिल मुसल्लीन, जहन्नम की एक वादी है वैल, वो किनके लिए? नमाजियों के लिए, हर नमाजी के लिए नहीं, उन नमाजियों के लिए है जिनकी नमाज अल्लाह के लिए नहीं। इसलिए हर बंदे को अपनी इबादत पे गौर करने की जरूरत है कि मैं अगर पढ़ रहा हूं पाया मेरी नमाज, मैं वक्त भी दे रहा हूँ, टाइम भी दे रहा हूँ, और नमाज भी पढ़ रहा हूँ, वुजू भी किया, घर से भी निकला हूँ, और सारे काम करने के बाद जब पता चले, बहुत से रोजे हासिल पता चलेगा मैंने नमाजें पढ़ी थी, मेरे खाते में नमाजें तो लिखी ही नहीं, रोजे रखे थे मेरे खाते में रोजे तो है ही नहीं, हज किया था मेरे खाते में हज है ही नहीं, जकात देता रहा जकात है ही नहीं, खुम्स निकालता रहा है ही नहीं। बड़ी एक इश्तबाह हमारे यहाँ, एक गलती, मैं और भी उसकी तरफ ही मुतवज्जे कर जाऊं, हमारी तरफ है, पहले तो लोग ज़कात देते नहीं, खुम्स निकालते नहीं, लेकिन जो ज़कात देते हैं वो खुम्स निकालते हैं, उनके यहाँ भी फकत ये है कि मैंने ज़कात निकालना है, मुझे खुम्स निकालना है। भाई ज़कात और खुम्स का निकालना एक अलहदा वाजिब है, उसको सही जगह पे खर्च करना ये दूसरा बात है। कोई बात समझ आ रही है या नहीं आ रही? ये भी मजलिस है, इसे ये समझे मजलिस, इसे ये तो समझे कि ये मजलिस। ज़कात का निकालना अपनी जगह पे वाजिब, खुम्स का निकालना अपनी जगह पे वाजिब, लेकिन मकाम किन मकाम पर खुम्स खर्च होना, कौन सी आज जगह है जहाँ ज़कात लगनी है? खुम्स निकाल के तू मालिक नहीं है कि अपनी मर्जी से देता रहे, ज़कात निकाल के तू मालिक नहीं है कि अपनी मर्जी से उसे जहाँ दिल चाहे खर्च कर, ऐसा नहीं है, वो अलहदा वाजिब है, ये अलहदा वाजिब है। तो अपनी नमाजों को देखो, अपने रोजों को देखो, अपने हज को देखो। आयतुल्लाह अल-उज़्मा हमारे उस्ताद भी थे, खुदा उन्हें करोड़ करोड़ जन्नत दे, बड़े बड़े मराजे में से एक मरजे थे, शायद बाद आप अपने नाम सुना हो, बाजों ने मुमकिन है उनके पीछे जो ज़ियारात पे गए हैं कुम में उनके पीछे नमाजें पढ़ी हों। आयतुल्लाह नजफी मराशी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मरजे थे, उन्होंने अपनी जिंदगी की दो दफा इसे बिठाए नहीं बचे, उन्होंने अपनी जिंदगी की घबरा तो नहीं गए, उन्होंने अपनी जिंदगी की दो मर्तबा नमाजों को दोहराया पूरी जिंदगी, हालांकि उनकी कोई नमाज कजा नहीं थी, नमाज कजा नहीं थी, इसके बावजूद दो दफा खुद अपनी नमाजों को दोहराया। इसलिए जब उनसे पूछा गया किबला कि क्यों, का इसलिए कि कहीं कोई ऐसी नमाज मैंने पढ़ी हो जो अल्लाह के लिए ना, कोई गलती ना हो गई है, इबारत गलत ना हो, क़िरात तजवीद। मुझे इंसाफ से बताइए, आप सारे नमाजी हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे, लेकिन मैं सवाल करना चाहता हूँ, आप में से कितने नमाजियों ने वो तजवीद जो वाजिब है जिसका सीखना वाजिब है, कितने लोगों ने अपनी नमाज को उस तजवीद के मुताबिक किया हो? मैं ये नहीं कहता कि हम नमाज पढ़ने वाले नहीं, लेकिन आप नमाजियों में से कितने नमाजी हैं जिन्होंने किसी आलिम दीन के पास जाके बैठे होंगे क़िबला मेरी नमाज सुने, कहीं मेरी अजान में गलती, कहीं मेरे इकामत में गलती, कहीं मेरी किरात में गलती, मेरी सूरह हम्द सुन ले, सूरह कद्र सुन ले, सूरह अखलास सुन ले, मुझसे ये सजदे का जिक्र सुन ले, रुकू का जिक्र सुन ले, किबला जरा मेरा वुजू देख ले, किबला जरा मेरी तहारत। कितने लोग हैं जिन्होंने या नमाज की तालीम ली हो, दीनियात उठाई, याद कर लिया बस काफी, ये ऐसा ही है क्या? आप दीनियात उठा लें और उस पर नमाज याद कर ले काफी हो जाएगा? तो फिर अगर ये काफी है तो फिर उनको क्यों बुरा कहते हो जिन्होंने कल नारा लगाया था आसमाना किताब अल्लाह, तवज्जो है क्या? सलवात पढ़िए बे क्या मोहम्मद वाले मोहम्मद, बड़ी मोहब्बत हो रही है, मैं तेजी से जा रहा था, कल जब नारा लग रहा था आसमाना किताब अल्लाह, हमें अल्लाह की किताब
हुदन व मौइज़तन लिलमुत्तकीन, जो तमाम इंसानों के लिए आया है, लेकिन हिदायत और मौइज़ा का मकाम जो है वो मुत्तकीन के लिए है। तो जब वो अकेला काफी नहीं, तो काम दीनियात की किताब आम तौज़ील मसाइल बगैर उस्ताद के तेरे पास काफी हो जाएगा। हमारे मदारिस में बच्चों को दीनियात पढ़ाई जाती है, तौज़ील मसाइल बाकायदा पढ़ाई, घबरा तो नहीं गए, तौज़ील मसाइल बाकायदा पढ़ाई जाती है। और हम उस्ताद, हमें मालूम है, बच्चों को समझाने पड़ते हैं, उनकी इस्तलाहात समझानी पड़ती हैं, उनकी टर्म समझानी पड़ती हैं, फिर उन मसाइल जो हैं, फतावे जो हैं, उनके बारे में तौज़ीह और तशरीह देनी पड़ती है, तब जाके बच्चे को पता चलता है कि ये मसला क्या है और इसका मतलब क्या है। आप घर दीनियात उठाएंगे, याद कर लेंगे, तो जो गलतियाँ होंगी वो कौन निकाल लेगा, कौन निकाल लेगा। इसीलिए अल्लाह ने कहा अलम आहदा इलैकुम या बनी आदम, याद कर उस बात को जब मैंने तुझसे वादा लिया था, तुमसे ऐद लिया था कि अल्लाह ताबुदु शैतान, तुम्हारा माबूद शैतान नहीं होना चाहिए, तुम्हारा माबूद रहमान होना चाहिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे सलवात। तुम्हारा शैतान जो है, शैतान तुम्हारा खुदा दुश्मन है। वही वो दूनी, अगर तुम मेरी इबादत करोगे, हाजा सिराद, जो इबादत अल्लाह की होगी वो सीधा रास्ता है। अल्लाह की इबादत छोड़कर आप कहें आप सीधे रास्ते पर हैं, तो बिल्कुल स्टेट में जा रहा हूं, इस इबादत, सही इबादत और सीधा रास्ता इख्तियार करने के लिए तालीम की जरूरत है, तरबियत की जरूरत है। किसकी जरूरत है? तालीम की जरूरत है, तरबियत की जरूरत है। और तरबियत और तालीम इतनी लाजमी है कि आप मैं क्या हैं, आइमा अलैहिस्सलाम तरबियत लेते रहे, हजारों दफा जिस चीज सुनी मैं आपके सामने रख रहा हूं, अगर कहें गलत साबित करें तो फिर मुझे बताएं, मुझे पकड़े, किसी ने मौला कायनात से सवाल किया, मौला बताइए आप रसूल के साथ कैसे रहते थे, आपने पैगंबर के साथ कैसे जिंदगी गुजारी। तो मेरे मौला ने फरमाया मैंने पैगंबर के साथ इस तरह जिंदगी गुजारी जैसे ऊंटनी का बच्चा अपनी माँ के साथ है। क्या मतलब है इसका, मतलब क्या है कि ऊंटनी का बच्चा अपनी माँ, वो जिस तरह वो बच्चा अपनी माँ को नहीं छोड़ता, यानी मैंने पूरी जिंदगी रसूल को नहीं छोड़ा, जिस तरह ऊंटनी का बच्चा माँ के इर्द गिर्द रहता है, मैं इसी तरह रसूल के इर्द गिर्द रहा। और जब जिस माहौल में बच्चा रहता है उस माहौल का लेता है असर, लेता ही नहीं होता। किसी ने सवाल किया था जिंदगी का जायका क्या है, उन्होंने कहा जिंदगी का जायका पानी का है, जो जायका पानी का वही जायका जिंदगी का है। उन्होंने कहा ये क्लेश और जोश हो, हमें जिंदगी के जायका का नहीं पता था, आपने कहा पानी का लगता है, पानी का जायका नहीं पता, पानी क्या, पानी का अपना जायका नहीं होता, पानी खाले से, ये जो आप कड़वा मीठा खारा नमकीन कहते हो ये पानी का जायका नहीं है, अगर पानी का जायका होता तो एक होता, ये इतने जायके ना होते। होता क्या है, पानी जिस जमीन से गुजरता है उस जमीन का लेता है असर, अगर जमीन मीठी है पानी का जायका मीठा हो जाएगा, कड़वी है पानी का जायका कड़वा हो जाएगा, खाड़ी है नमकीन है पानी का जायका, जिंदगी का भी जायका नहीं होता, जिंदगी जिस माहौल जिस माशरे से गुजरती है उस माशरे का लेती है असर, वो हो जाता है जिंदगी का जायका। अब अगर जिंदगी कुफ्र के माहौल में रहेगी जिंदगी का जायका कुफ्र, अगर शिर्क के माहौल में रहेगी जिंदगी का जायका शिर्क, अगर बात ईमानी बेईमानी के माहौल में रहेगी जिंदगी का जायका बेईमानी, अगर शराबियों में रहेगा शराबी बनेगा, अगर जानियों में रहेगा जानी बनेगा, अगर बेदीनों में रहेगा बेदीन रहेगा, अगर मुनाफिकों में रहेगा गुनाहगार बन जाएगा, अगर माशरा इस्लामी माशरा
इस्लाम के साए में रहेगा, मुसलमान होगा, अगर कुरान के माहौल में रहेगा, जिंदगी का जायका कुरान होगा। अब ये तेरे अपनी जिंदगी को किस माहौल में रखना चाहता है। इस्लामी जायका बनाए। अगर तेरी जिंदगी के में जायके नहीं, अली की जिंदगी का असर नहीं है, अगर हसन की जिंदगी का असर नहीं है, अगर हुसैन की जिंदगी का असर नहीं है, अगर बाकिर सादिक और काजिम की जिंदगी का असर नहीं है, तो फिर अपने से सवाल करते हैं, जिंदगी तूने अपनी जिंदगी को दिया क्या? तू आए इस मजलिस में और मजलिस से जब गायब निकले, तुझे पता चले कि कोई तब्दीली ही नहीं है तेरे अंदर, तो फिर आने का क्या फायदा था? सुनने का क्या मतलब था? क्या मतलब है अगर मैं इस दरवाजे से जब मैं बाहर निकलूं, कम से कम मेरी कुछ ना कुछ इस्लाह तो होनी चाहिए। 5% सही, 10% सही, कुछ ना कुछ तो इस्लाह हो। अगर 10% भी मेरे अंदर तब्दीली नहीं हुई, मेरा अकीदा तब्दील नहीं हुआ, अकीदे की इस्लाह नहीं हुई, मेरे फुरूआत में से किसी फर्क की इस्लाह नहीं हुई, मेरे मामलात में कोई तब्दीली नहीं आई, तो फिर मजलिस सुनने का क्या फायदा? घर से निकलने का क्या फायदा? इतना टाइम सलवात पढ़िए घर के मोहम्मद, दुश्मन तेरा कितना काम कर रहा है? दुश्मन कहां से कहां पहुंच गया आपको मालूम है? आपको एहसास ही नहीं है कि आपका दुश्मन कितना जीरक हो चुका है, क्या क्या काम कर रहे हैं, वो हर रास्ते आपके रोक रहा है। अगर नए हालात का आपको इल्म है, अगर इस मुल्क के, आप दुनिया की क्या खबर, जो बता अपने मुल्क की खबर नहीं रखता, वो दुनिया की क्या खबर रखेंगे? आपके मुल्क में आपके साथ क्या घिनौना खेल खेलना जा रहा है? आजादारी आपसे छीनी जा रही है, इमाम पर का बनने नहीं दिए जा रहे, मसाजिद बनने नहीं दी जा रही, मजालिस होने नहीं दी जा रही, बच्चे हो रहे हैं, तैयार हो रही स्कूल में लाया जा रहा है। अगर आज एक पोस्ट में आप थोड़ा सा कमेंट करते ना, तो फौरन FIR कट जाती है। ये नहीं मामला, ये क्यों हो रहा है? दुश्मन होशियार है, दुश्मन चाहता है कि शिद्दत को अगर हम खत्म नहीं कर सकते, तो कम अज कम इसे महदूद से महदूद कर रहे हैं। और वो हर मैदान में लड़ रहा है। जो नया काम इस वक्त इस मुल्क के अंदर हो रहा, वो स्कूलों और कॉलेजों के निशान में है, आपकी नस्लें वो तबाह करने के लिए काम कर रहे हैं। और वो एक बेटा उठा एक बाप का और जाके ऐलान किया, ऐलान कर रहा है सोशल मीडिया पे, तकरीर उसकी जा रही है, मैंने इशारा कर दिया, ऐलान कर रहा है कि अब्बा हजूर, और अपनी कौम को मुतवज्जे कर रहा है कि अगर हमने बिल पेश किया था और पास ना करवा सके, हुआ आया ये शियों ने रोक दिया, लेकिन घबराने की बात नहीं, हमने अपना काम फिर भी कर दिया। कितने लोग मुतवज्जे हुए, वो काम कौन सा किया, कौन सा काम? आपके स्कूलों कॉलेजों और उनके निसाब में तब्दीली आ रही है। आप गौर करें कि आपके साथ कितना घिनौना खेल है। आपके बच्चे जब खेल के साथ पढ़ेंगे, जिस घर में कोई तरबियत का सामान नहीं है, तो वो फिर बच्चा शिया नहीं होगा, कुछ और होगा। वही बच्चे बचेंगे जिनके घरों में शिया नहीं जा रही, तरबियत और तालीम का कोई इंतजाम है। जाओ उठाओ पेशाब को, देखो उलमा जंग कर रहे हैं, क्यादत आपकी लड़ रही है, इंतजामिया के साथ झगड़ रहे हैं, कमेटियों में झगड़ रहे हैं, किस लिए? कि इस जो काम ज्यादा न कर सका, जो कोई और डिक्टेटर न कर सका, इस हुकूमत के अंदर वो काम हो रहा है। निसाब के अंदर अहले बैत का किरदार खत्म,
करबला का कोई तस्करा नहीं। बनू उमैया के खानदान को आगे बढ़ाया गया। ऐसे लोगों का तस्करा है जो खुद उनके अंदर मुतनाज़े हैं। दुरूद में तारीफ, असहादे व अजमाइन के अल्फाज उसमें चढ़ दिए गए। ये दुरूद जो आज किताबों में लिखा गया, इस दुरूद को न रसूल ने पढ़ा, न पहली खिलाफत में हुआ। ये अजमाइन का लफ्ज असहादे ना पहली खिलाफत, ना रसूल ने अदा किया, ना पहली खिलाफत में, ना दूसरी खिलाफत में, तीसरी खिलाफत में ये काम किया, फिर चौथी खिलाफत में नहीं हुआ, फिर उसके बाद नहीं हुआ। आज ये चीजें जड़ दी गई। आपको मालूम नहीं, आपके इल्म में होना चाहिए। इस्लामी चंगे जितनी बयान की, मुझे बताओ बदर, उहद, खंदक, खैबर, इस जंग, इन जंगों का सरफील कौन है? ये जंगे किसके वजूद के जरिए फतेह हुई, फतह हुआ, कामयाबी हुई? वो किसका वजूद था? वो अली इब्न अबी तालिब के अलावा किसी और का वजूद था? क्या गौर फरमा रहे हो? मुझे जाओ आप निशान में पढ़ो, जंगे बदर, जंगे उहद, जंगे खैबर, जंगे खंदक। अमीरुल मोमिनीन का एक सिपाही जितना, आम सिपाही जितना भी किरदार नहीं दिखाया गया, पर्दा डाल दिया गया। हालांकि अली इब्न अबी तालिब वो है जिसे रसूल भेज कर ये कह रहा है, और अपने असहाब को मुखातब करके जहां जाए जाए ना, किसी और को तो नहीं कर रहा था। उस वक्त सामने असहाबी खड़े थे, उन्हीं की तरफ इशारा करके कह रहा था, बरज अल ईमान कुल्लो इलल कुल्लिल कुफ्र, बरज अल इस्लाम कुल्लो इलल कुल्लिल कुफ्र। आज मैं मुकम्मल इस्लाम भेज रहा हूँ, आज मुकम्मल ईमान भेज रहा हूँ, कुल्ले ईमान भेज रहा हूँ, कुल्ले इस्लाम भेज रहा हूँ। किसके मुकाबले? कुल्ले कुफ्र के मुकाबले। ये नहीं कहा अली जा रहा है बल्कि कहा कुल्ले इस्लाम जा रहा है, ये नहीं कहा अली जा रहा है बल्कि कहा कुल्ले ईमान जा रहा है। तो जो कुल्ले ईमान हो उसका तस्करा ही ना हो, जो कुल्ले इस्लाम हो उसका तस्करा ही ना हो, जिसकी वजह से जंगे फतह हुई हो उसको एक मामूली सिपाही भी ना दिखाया जाए। आप हमारी कौम को कोई होश है? क्या ये मैदान आप ऐसे छोड़ देंगे? मदरसे आपके खाली हैं, मदरसों की तरफ आप तवज्जो नहीं, अपनी औलादों की तरफ आपकी तवज्जो नहीं। आठ बच्चे अल्लाह ने दिए, सात बच्चे दिए, छह बच्चे दिए, ये शौक है डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, फलाम बन जाए। कितनों को शौक है कि मेरा बेटा आलिम दीन भी बने? अगर ये अंबिया का रास्ता है, अगर ये आइमा का रास्ता है, तो फिर इमाम के रास्ते पे, बारह के रास्ते पे एक बेटे भी भेज दे। और चलो मैं आपकी जुबान में बात कर लेता हूँ यारो, बड़े बड़े पढ़े लिखे आज रोजगार के लिए परेशान है, कभी किसी मौलवी को भी मरा देखा है भूखा? घबरा तो नहीं गया, जाग रहे तो बुलंद आवाज से सलवात पढ़िए। देखा भूखा? मुमकिन है आपको एमए पढ़ा गंडेरिया बेचता मिल जाए, लेकिन आम मामूली पेश नमाज भी आपको गडेरिया बेचता नहीं मिलेगा। तो फिर रिस्क के लिए तो नहीं है ना, रिस्क तो अल्लाह का वादा है। वो अगर पानी के अंदर पड़े हुए पत्थर के अंदर एक अंधे कीड़े को भी रिस्क पहुंचाता है, नहीं और तवज्जो है या नहीं? वो एक शख्स देख रहा है ना, एक चींटी अपने मुंह में एक दाना, कितना दाना उठा सकती है? वो टुकड़ा ही होगा ना पूरा दाना लिए जा रही है। एक बंदा दरिया के किनारे बैठा, उसने देखा जी चींटी आ रही है और पानी की तरफ जा रही है। जब वो पानी के करीब पहुंची, एक मेंढक निकला, उसने मुंह खोला, वो चींटी उसके मुंह में चली गई। बड़ा परेशान था, मेंढक पानी में चला गया। वापस आया उसने कुछ देर बाद, उसी चींटी को निकाला, चींटी अपनी ये क्या हुआ? बर्फ जैसे मैंने मुख्तसर सवा क्या कर दिया ताकि बात हो जाए। पूछा अल्लाह ये क्या है?
बताया गया कि इस समंदर इस दरिया के तय एक पत्थर है, उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा है और वो कीड़ा भी नाबीना अंधा है। ये अल्लाह ने इंतजाम किया, इस चूचे की ड्यूटी लगाई है ये रोजाना दाना ले, इस मेंढक की ड्यूटी है ये अपने मुंह में हिफाजत के जरिए साथ इस चूचे को ले जाए, उस पत्थर पे छोड़े, पत्थर में एक सुराख है, उस सुराख के जरिए ये चूची अंदर दाखिल हो, जाकर उस कीड़े को ये दाना पहुंचाए। यारो जो अल्लाह एक कीड़े को नहीं मरना देता तो शरीफ तरीन मखलूक हजरत इंसान को भूखा मरने देगा? फिर सारी चीजें इसके लिए तो नहीं, रोटी के लिए, तालीम तालीम जरिया पास नहीं है, तालीम तो तुझे इंसान बनाती है, इंसान बनने के लिए है। कुरान अल्लाह ने कहा खुद भी बच और अपने अहल आयाल को भी बचा जहन्नम की आग से। बहुत सी औलादे होंगी जो रोजे कयामत माँ बाप के गिरेबान पकड़ लेंगे, क्यों पकड़ेंगे? बेतवज्जो है, क्यों पकड़ेंगे? इसलिए कि आज तेरी वजह से मैं जहन्नम में जा रहा हूँ। औलाद कहेगी बाप को मांगो हम तेरी वजह से जहन्नम में जा रहे हैं, अगर तुम हिदायत करते हमारी तरबियत करते तो हम जहन्नम में ना जाते। तो जिस औलाद के लिए हलाल और हराम नहीं देखा, जायज और नाजायज नहीं देखा, जब वो हासिल के दिन गिरेबान पकड़े, अब कैसे बचाएं? मौला कायनात ने रास्ता दिया, अल्लाह ने अनफुतक वाली को बल खैर आबाद दे तू हो, ये जो तू अनफुतक वाली को बल नारा, ये कैसे बचना है? कैसे अल्लाह ने अनफुतक खुद को भी दीन की तालीम दो, अपने अहले वायाल को भी दीन की तालीम दो। इंसाफ से बताओ, कभी किसी बाप ने हमारे घरों में, अक्सरियत की मैं बात कर रहा हूँ, कोई कुछ होंगे, कितने लोग हैं रोजाना सुबह बैठते हो अपनी औलाद से कुरान सुनाओ, अपनी औलाद से नमाज सुनाओ, अपनी औलाद से कोई मसला सुनाओ, वजू पूछा हो, बेटा वजू आता है, बेटा गुस्ल होता है, आता है। हमारे घर के हालात ये है, बच्चा बालिग हो गया, बच्ची बालिग हो गई, दिन आ गए शादी के, ना बच्चे को पता उसने जनाबत किया है, ना बच्ची को पता उसने जनाबत किया है, बच्ची बालिग हो गई, उसे पता नहीं हाइज के मसाइल का नहीं पता, निफास के मसाइल का नहीं पता, इसके हादा के मसाइल का नहीं पता, क्यों नहीं पता? आपने दिया नहीं। अगर आपने उन्हें पढ़ाया होता तो जिस तरह आज ये बीबियां, मैं देख रहा था हम कमरे में बैठे थे, माजरत के साथ नाराज ना होइएगा, मैं अपनी गुफ्तगू के इख्तिताम पे जा रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं शौक। आज जिस तरह आपकी ख्वातीन इस गली से फातम करते और रोए पड़ते जा रही थी, ये बुलंदाबाद से इस तरह माधो, आज आप ये दोगे कल को ये चादर भी उतारेंगी, जब चादर उतारेंगी तो फिर सीने भी नंगे करेंगी, फिर दो हाथों से मातम भी करेंगी, तो ये जिम्मेदार कौन है? ओ भाई एक घर दो ना, एक हवेली दो, एक पर्दा का इंतजाम करो, वहां जाके आपकी खवातीन मातम करें, असादारी करें, तो गनी और बाजार में क्या मतलब? भाई ने मुझे बताया, मेरी मजलिस हो गई, वो बता रहे थे कि लोग तो जो, और मुझे भी बताया ऐसे कर, जरा जब बीबियों का पर्दा ना रहा तो हमारा पर्दा तो इतना कीमती है। मैं कहता हूँ मुझे बताओ इंसाफ से, बीबियों ने शौक से चादर उतार हो गई मेरी गुफ्तगू, इससे ज्यादा मैं टाइम नहीं लेता, क्या शौक से? उस घरानों को तो इतना एहसास था, जब मौला कायना जख्मी हालत में लाए गए ना, आप रवाज आकरीन से सुनते, हसन बेटा हाँ बाबा रखो मुझे यहाँ,
क्यों बाबा, इन्हें कहो वापस आए। बाबा जी आपके चाहने वाले, मानने वाले, प्यार करने वाले आपके शागिर्द का सब कुछ ठीक है बेटा, इन्हें कहो वापस आए, इन्हें भेजो। बाबा क्यों? कहा हसन जानता नहीं अंदर तेरी बहन है मेरी बेटी ना, मैं नहीं बर्दाश्त नहीं करता कि उनके रोने की आवाज। तू जैनब से ज्यादा आजादार है, ये मेरी बहन, ये मेरी बेटी, ये मेरी माँ, ये जैनब से ज्यादा आजादार है बीबी से। तू मेरा भाई, तू मेरा बुजुर्ग, तू मेरा पोता, तू सैयद सज्जाद से ज्यादा आजादार है। आपने, मैंने तो करबला को सुना है, ये दोनों बुजुर्गवार पूपी और भतीजा करबला से गुजरे हैं। रो बड़े कहा है, नहीं बर्दाश्त नहीं करता बेटा कि मेरी बेटियों की आवाज, बीबियां तो सामने नहीं थी, आवाज गिरिए की उठनी थी ना, तो जो ऐली गिरिया की आवाज ना मेरे तक जाने नहीं देता। तू उठे बाजारों में अपनी खवातीन को ले आए। सज्जाद से पूछा सबसे ज्यादा तकलीफ कहाँ हुई? तीन दफा एक शहर का नाम लिया, अशाम अशाम अशाम। बीबी से दरबार में पूछा गया, बदबख्त ने पूछा सबसे ज्यादा तकलीफ कहाँ? सानिया जायरा ने कहा सबसे ज्यादा तकलीफ इस वक्त हो रही कि हो ज़ैनब और तुझसे हम तलाक। जिसने खुतबे भी दिए तो अपने बाप के लहजे में दिए, सुनते हो ना काकरी आवाज से, क्यों लहजे में, यानी बाप का लहजा क्यों बनाया? ताकि मेरा लहजा भी लोगों को बताना चले कि सानिया जहरा का लहजा क्या था। जो बीबियां अपने लहजे को भी छुपाए, जिनको पर्दा इतना अजीब हो, मैंने पढ़ा है, जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, माँ की कब्र में कभी दिन की रोशनी में नहीं गई थी, हालांकि पर्दे में जाना था ना, दिन की रोशनी में नहीं करते थे, रात की तारीकी में, और वो भी एहतमाम और इंतजाम के साथ। बनी हाशिम के नौजवान गलियों में निकल आते थे, चौकों पे खड़े होकर ऐलान करते थे, अरे मोहल्ला आज बाहर ना निकलना, यानी ये बतूल की बेटी माँ की कब्र पे जा रही है। तू कहता बीबियों के पर्दे से ज्यादा बीबियों ने शौक से पर्दा दिया। खुदा की कसम मैं जिम्मेदारी के साथ कहता हूँ, जब चल गए लग गई आग और खैमे हो गए राख, चले हुए खैमों के आगे बीबियां एक दूसरे के साथ चिमट के खड़ी हुई, तीसरे साथ में फौज की तरफ मुखातब होके कहा देखो हमने सब काम कर लिया, वो अली की बेटी खड़ी है, तुम में से कोई निकले और उसके सर से चादर उतार के ले आए। सुनेंगे तुम ना, जब अमीर मुख्तार के पास कौली को गिरफ्तार करके लाया गया तो अमीर मुख्तार की आदत थी हर जालिम और कातिल से पूछते थे बता तूने क्या, अमीर मुख्तार से भी पूछा तू बता तूने क्या क्या जुल्म किया। खोली कहता मुख्तार मुझसे न पूछ मैंने क्या क्या जुल्म किया है, कहा नहीं तुझे बताना होगा, कहा मुख्तार न पूछ, कहा नहीं बताना होगा, कहा अगर जरूरी चाहता है तो मैं एक जुल्म बता देता हूँ अगर तू सुन, कहा बता क्या है, कहता मुख्तार मैं वो हूं जिसने जैनब के सर से चादर उतारा। मैंने तो पढ़ लिया आपने सुन लिया, मैं वो हूं जिसने जैनब के सर से चादर को उतारा। कहता है जब बीबियां जने खैमों के आगे खड़ी थी ना रात के आगे, फिसर साथ ने कहा कोई है, फौज दो कदम पीछे उठ गई हट गई, कहा पिछले साथ हमने सब काम कर लिए, अकबर जैसा जवान मार दिया, अब्बास जैसा जवान मासूम काट दिए, असगर जैसा मासूम उसे जिम्मा कर दिया, हुसैन को हमने काट दिया, अब हमसे ये नहीं होता कि हम जैनब के सर से चादर उतार के लाए। जब कोई आगे ना बढ़ा कहता मैं फौज से निकला, मैं पिछले साथ के सामने आके खड़ा हो गया, कहता मैं हूं
जो चादर लेके आऊंगा। कहता मुझे साथ मुसैद इब्ने साद ने इजाजत दे दी, मैं चला गया और चलते चलते वहां जाके खड़ा हुआ जहां ज़ैनब खड़ी थी। मैंने तो पढ़ लिया, आपने सुन लिया, ये तो उस बीबी से पूछना जिसके सामने खोलिया। कहता मैं आगे खड़ा हुआ और मैंने हाथ बढ़ाया, मैंने कहा अली की बेटी चादर दे दे। जब मैंने कहा ना चादर दे दो, बीबी ने अपने अपने आप को चादर में लपेटना शुरू किया। मैं समझ गया कि बीबी चादर देना नहीं चाहती। मैं मसाइल भी पढ़ रहा हूँ और साफ बात भी कर रहा हूँ कि बीबी ने खुशी से चादर नहीं दी, और अगर चादर उतरी तो कैसे उतरी अभी आप बोलेंगे, और कब उतरी, और बीबी ने पर्दे को याद किया। कहा मैंने कहा ज़ैनब चादर दो, बीबी ने अपने आप को लपेटना शुरू किया। कहता जब मैंने देखा ना बीबी चादर नहीं दे रही, मैंने हाथ बढ़ा के बीबी के सर पे डाला। सुनेंगे तुम लोग? कहता मैंने चादर सर पे हाथ डाला और चादर को खींचना शुरू किया। जैसे जैसे मैं खींचता था, बीबी उसी तरह अपने आप को लपेट गई, उसी तरह लपेट रही थी। जब मैंने देखा चादर नहीं बीबी दे रही और मुझसे नहीं कहती जा रही, कहता मैंने छोड़ दिया, चंद कदम दूर चला गया, वहां जाके मैंने ताजियाना निकाला, दुर्रा निकाला और उसको सर पे घुमाया, तेजी से दौड़ता हुआ आया जहां अली की बेटी ज़ैनब खड़ी थी, उसके सर पे आके मैंने ताजियाने मारने शुरू किए। बस आप ही जुमले, कहता मैंने ताजियाने मारे, कहता इतने मारे, इतने ताजियाने मारे कि बीबी के हाथ जख्मी हो गए, बीबी का सर जख्मी हुआ, सर से चादर का उतरना था, बीबी की जबान से लोहा निकला, वाह पासा, वाह अकबरा, वाह हुसैना, वाह फिया, वाह हिजाबा, ओ मेरा पर्दा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।